हेलो दोस्तों, हर प्रॉब्लम का सॉल्व इस चैनल पे, तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाइए। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे मल्टीमीटर कैसे रिपेयर करें। मैं ये मल्टीमीटर देखिए, जो ये मल्टीमीटर ख़राब है। देखिए, मैं इसका प्रॉब्लम मैं बता रहा हूँ। निकाल देने बाद भी देखिए बीप का साउंड दे रहा है। उसमें कोई प्रोब नहीं लगा हुआ है, फिर भी बीप का साउंड दे रहा है। दोस्तों देखिए, प्रोब निकाल दिया, फिर भी थोड़ी देर बीप देने के बाद फिर वो बंद हो जाता है। फिर देखिए, प्रोब को तो सटा के हटा देने के बाद फिर से बीप स्टार्ट हो जाता है। देखिए, ये प्रॉब्लम है दोस्तों, इसको अभी ठीक करेंगे। देखिए, निकालने के बाद भी हो रहा है, थोड़ी देर बीप होने के बाद ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है। चलिए इसको खोल के आपको दिखाते हैं। सबसे पहले इस दोनों स्क्रू को खोल लेते हैं। चलिए खोलने के बाद आपको दिखाते हैं। हमने मल्टीमीटर को खोल लिया है। इस मल्टीमीटर में क्या प्रॉब्लम है, चलिए आपको दिखाता हूँ। देखिए, जो R15 SMD रजिस्टर है वो जला हुआ है दोस्तों। ध्यान से देखिए दोस्तों, ये जो R15 SMD रजिस्टर है ये जला हुआ है। ध्यान से देखने पर आपको पता चलेगा। देखिए दोस्तों, इस SMD रजिस्टर का वैल्यू भी पता नहीं चल रहा है। रजिस्टर जला हुआ है तो इसका वैल्यू कैसे पता करें। मैं आपको बता दूं, इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम आता है तो ये SMD रजिस्टर ख़राब होता है, जिसका वैल्यू है 132। दोस्तों, SMD रजिस्टर में वैल्यू 132 है। अगर हम नॉर्मल रेजिस्टेंस में कन्वर्ट करें उसको, तो 1.3 किलो ओम्स का रेजिस्टेंस लगेगा दोस्तों। तो हम लोग, मेरे पास 1.3 किलो ओम्स का रेजिस्टेंस नहीं है, तो मैं 1.2 किलो ओम्स का रेजिस्टेंस लगा दूंगा, तब भी ये वार करेगा दोस्तों। सबसे पहले सोल्डरिंग आयरन की मदद से इस जला हुआ रेजिस्टेंस को निकाल देता हूँ। चलिए निकालने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, हमने वो जला हुआ SMD रजिस्टर को निकाल दिया है। उसके जगह हमने नॉर्मल रेजिस्टेंस को लगाएंगे। तो देखिए दोस्तों, मेरे पास 1.2 किलो ओम्स का रेजिस्टेंस है, तो मैं इसे लगाऊंगा। तो चलिए लगा के आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, हमें रेजिस्टेंस लगा दिया है। तो चलिए आपको मैं चेक करके दिखाता हूँ कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं। देखिए दोस्तों, कवर लगा दिया हमने। चलिए टेस्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, आपका मल्टीमीटर पूरा ओके हो गया है। इसे देखिए, मैं कर रहा हूँ, पूरा वर्क कर रहा है। तो थैंक यू दोस्तों। आप नया मल्टीमीटर ना खरीद के ऐसे रिपेयर करें आपका मल्टीमीटर को। आप भी खुद से भी रिपेयर कर सकते हैं मल्टीमीटर को। फिर नया मल्टीमीटर ना खरीद के आप खुद से रिपेयर करें। इस आपका भी मल्टीमीटर इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको खुद से ही ठीक करें। तो मेरा वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताइए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तक सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं मिलता हूँ किसी अगले वीडियो में। इसी तरह कुछ रिपेयरिंग की वीडियो लेके आऊँगा मैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।